ਉਸ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਬਲੈਕ ਬੋਆਏ ਆ ਉਸਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਸਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਰਸ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਬਲੈਕ ਬੋਆਏ ਆ ਆਖਿਰ ਉਸਦੇ ਆਰਡਰ ਕਿਉਂ ਮੰਨ ਰਿਹਾ, ਵੀ ਇੰਨੀ ਛੋਟੀ ਉਮਰ 'ਚ ਉਸਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਇਨਫੀਰੀਅਰ ਮੰਨ ਲਿਆ ਵਾਈਟ ਮੈਨ ਤੋਂ, ਯਾਨੀ ਇੰਨਾ ਘਟੀਆ ਮੰਨ ਲਿਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਤਲਬ ਗੁਲਾਮੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਕਿ ਉਹ ਮਤਲਬ ਬਸ ਗੁਲਾਮੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਬਲੈਕ ਮੈਨ ਨੇ। ਤਾਂ ਉਸਨੇ ਇਸ ਬਾਰੇ ਸੋਚਿਆ ਸੀ, ਮਤਲਬ ਉਸਨੇ ਬਲੈਕ ਬੋਏ ਦੇ ਪੱਖ ਵਿੱਚ ਸੋਚਿਆ ਸੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਰਾਈਟਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਹੀ ਨੋ ਡਾਊਟ ਆਈ ਥੋਟ ਟੂ ਮਾਈ ਸੈਲਫ ਵਾਸ ਵੰਡਰਿੰਗ ਇਫ ਦ ਬਲੈਕ ਰੇਸ ਇਜ਼ ਸੁਪੀਰੀਅਰ ਟੂ ਦ ਵਾਈਟ। ਉਸਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਬਲੈਕ ਰੇਸ ਹੈ ਮਤਲਬ ਬਲੈਕ ਨਸਲ ਹੈ ਉਹ ਮਤਲਬ ਕਿਹਦੇ ਲਈ ਸੁਪੀਰੀਅਰ ਹੈ, ਵਧੀਆ ਵਾਈਟ ਲਈ, ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਮਤਲਬ ਵਾਈਟ ਮੈਨ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਦੇਖਿਆ ਮਤਲਬ ਰਾਈਟਰ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵਾਈਟ ਮੈਨ ਹੈ ਜਦੋਂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਵਾਈਟ ਬੋਏ ਤੇ ਲਿਟਲ ਬਲੈਕ ਬੋਏ ਨੂੰ ਗੇਮ ਖੇਡਦੇ, ਤਾਂ ਆਰਡਰ ਕੌਣ ਦੇ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਸ ਵੇਲੇ? ਬਲੈਕ ਬੋਏ ਦੇ ਰਿਹਾ ਸੀ ਆਰਡਰ ਜਦੋਂ ਵਾਈਟ ਮੈਨ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਹੋਏਗਾ ਜਦੋਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਵਾਈਟ ਮੈਨ ਕਿ ਬਲੈਕ ਵਾਈਟ ਮੈਨ ਨੂੰ ਆਰਡਰ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮਤਲਬ ਰਾਈਟਰ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਪੱਕਾ ਵਾਈਟ ਮੈਨ ਇਹ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਕਿ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਵਾਈਟ ਮੈਨ ਨੇ ਵੀ ਇੰਨੇ ਮਤਲਬ ਵੀ ਮਤਲਬ ਇੰਨੇ ਵੀ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਮਤਲਬ ਬਲੈਕ ਪੀਪਲਸ ਵਾਈਟ ਮੈਨ ਤੇ ਆਰਡਰ ਚਲਾਏਗੀ, ਜਦਕਿ ਵਾਈਟ ਮੈਨ ਬਲੈਕ ਪੀਪਲਸ ਤੇ ਆਰਡਰ ਚਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਵਾਈਟ ਮੈਨ ਪੱਕਾ ਇਹ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਹੋਏਗਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਬਲੈਕ ਰੇਸ ਹੈ ਉਹ ਵਾਈਟ ਲਈ ਸੁਪੀਰੀਅਰ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਵਧੀਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵਾਈਟ ਹੈ ਵਾਈਟ ਮੈਨ ਹੈ ਉਹ ਬਲੈਕ ਤੇ ਮਤਲਬ ਆਰਡਰ ਚਲਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਇਹ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਮਤਲਬ ਕਿ ਹੁਣ ਬਲੈਕ ਵਾਈਟ ਤੇ ਆਰਡਰ ਚਲਾਇਆ ਕਰੇਂਗੇ। ਬਲੈਕ ਰੇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਰੇਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਸਲ, ਮਤਲਬ ਨਸਲ ਦੇ ਨਸਲ ਦਾ ਭੇਦਭਾਵ। ਆਈ ਲਾਫਡ ਜੈਂਟਲੀ ਟੂ ਮਾਈ ਸੈਲਫ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਹੱਸਿਆ, ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਮੁਸਕਰਾਇਆ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ। ਹਾਊ ਸੀਰੀ ਗਰੋਨਸ ਅਪ ਆਰ, ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਕਿੰਨੇ ਬੇਕਾਰ ਮਤਲਬ ਵੱਡੇ ਹੋਏ ਆ ਇੱਥੇ, ਮਤਲਬ ਜਦੋਂ ਵੱਡੇ ਹੋਏ ਆ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਸੋਚ ਕਿੰਨੀ ਮਤਲਬ ਵੱਡੇ ਹੁੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਕਹਿ ਮਤਲਬ ਕਿੰਨੀ ਮਤਲਬ ਗੰਦ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਕਿੰਨੇ ਸੀਲੀ ਆ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਵੱਡੇ ਹੋਏ ਆ। ਹਾਊ ਕਲੈਵਰ ਵੀ ਆਰ, ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਚਲਾਕ ਆ। ਹਾਊ ਵੰਡਰਫੁਲੀ ਏਬਲ ਵੀ ਆਰ ਟੂ ਇੰਪੂਵ ਡੀਪ ਮੋਟਿਵਸ ਟੂ ਚਾਈਲਡਿਸ਼ ਐਕਸ਼ਨ, ਵੀ ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਸੋਚ ਇੰਨੀ ਸੁਸਪੀਸ਼ੀਅਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਇੰਨੀ ਸ਼ੱਕੀ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਚਾਈਲਡਿਸ਼ ਐਕਸ਼ਨ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਮਤਲਬ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਗੇਮ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਡੀਪ ਮੋਟਿਵਸ ਦੇਣ ਲੱਗੇ, ਯਾਨੀ ਉਸਦੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਡੀਪ ਮੋਟਿਵਸ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਸਨੂੰ। ਹਾਊ ਸੁਸਪੀਸ਼ੀਅਸ ਵੀ ਆਰ ਵੈਨ ਵੀ ਹੈਵ ਬੀਨ ਰੈਪਡ ਬਾਈ ਪ੍ਰੈਜੁਡਾਈਸ, ਸੁਸਪੀਸ਼ੀਅਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਸ਼ੱਕੀ, ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਸ਼ੱਕੀ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮਤਲਬ ਵੈਪਡ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਡਿਸਟੋਰਟਿਡ, ਯਾਨੀ ਮਤਲਬ ਟੁੱਟਿਆ ਫੁੱਟਿਆ ਕਹਿ ਲਓ। ਪ੍ਰੈਜੁਡਾਈਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਭੇਦਭਾਵ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਕਿੰਨੇ ਸ਼ੱਕੀ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਭੇਦਭਾਵ ਕਰਨ ਲੱਗ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਦਿਸ ਮੈਨ ਆਈ ਸੈਡ ਟੂ ਮਾਈ ਸੈਲਫ ਵਿਲ ਪਜ਼ਲ ਆਲ ਡੇ ਔਨ ਵੈਦਰ ਦ ਬਲੈਕਸ ਵਿਲ ਇਵੈਂਚੁਅਲੀ ਅਰਾਈਜ਼ ਐਂਡ ਰੂਲ ਦ ਵਰਲਡ ਬਿਕੋਜ਼ ਹੀ ਥਿੰਕਸ ਹੀ ਸੀਜ਼ ਅ ਲਿਟਲ ਬਲੈਕ ਬੋਏ ਰਿਅਲਾਈਜ਼ਿੰਗ ਐਟ ਅ ਟੈਂਡਰ ਏਜ ਹਿਸ ਸੁਪੀਰੀਅਰਿਟੀ ਓਵਰ ਦ ਵਾਈਟ। ਇਹ ਆਦਮੀ, ਮੈਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਆਦਮੀ ਪੱਕਾ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਲਝਿਆ ਰਿਹਾ ਹੋਏਗਾ ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਕਿ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਬਲੈਕਸ ਹੈ ਇਵੈਂਚੁਅਲੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਪੱਕੇ ਤੌਰ ਤੇ ਹੁਣ ਉੱਤੇ ਉੱਠ ਜਾਏਗੇ ਤੇ ਮਤਲਬ ਵਰਲਡ ਤੇ ਰੂਲ ਕਰੇਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਪੱਕਾ ਇਹ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਹੋਏਗਾ ਲਿਟਲ ਬਲੈਕ ਬੋਏ ਨੂੰ ਰਿਅਲਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਟੈਂਡਰ ਏਜ ਦੇ ਮਤਲਬ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦੇਖ ਕੇ ਉਸਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਾਈਟ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਮਤਲਬ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ
सुपरता मतलब जो सुपर है सुपर तो सुपियोरिटी बनी है उसकी मतलब कंपैरेटिव डिग्री है। ता मतलब राइटर ये कहना चाहते ने कि जो आदमी है वो पक्का पूरे दिन उलझिया रहा होगा ये सोच के ब्लैक्स भी मतलब जो मतलब उन्होंने दोनों बच्चे ने खेलते हुए देख के ब्लैक ब्लैक मतलब ब्लैक बॉय ते व्हाइट बॉय ते वह देख के मतलब ब्लैक बॉय जो व्हाइट बॉय नू ऑर्डर दे रहा तो पक्का इस गल नू लेके उलझा रहा होगा कि जो मतलब हूँ ब्लैक बॉय है मतलब जो हूँ ब्लैक पीपल है वो हूँ उत्ते उठ जाएंगे ते वर्ल्ड ते रूल करेंगे ते मतलब ते अपनी मतलब क्योंकि वो कि उसने नहीं उसने देखा कि अपनी छोटी उम्र से जो ब्लैक मतलब बॉय है वो अपनी सुपियोरिटी दिखा रहा है व्हाइट दे मतलब ऑर्डर्स दे रहा है उसनु अपने आप नु वड्डा दिखा रहा है ते उसनु नीवा दिखा रहा है व्हाइट तो बॉय नु। राइटर कह रहा है पक्का हो यही सोच रहेगा। आई विल सेव हिम हिज पजल मैं उसकी पजल नु मतलब उसकी उलझन नु बचाऊंगा किसकी उलझन नु व्हाइट मैन दी। कौन कह रहा है राइटर। आई विल एक्सप्लेन इट टू हिम। राइटर कह रहा है मैं उसनु इस बारे दसांगा इस बारे इस बारे विस्तार विच दसांगा। आई वेंट अक्रॉस टू हिम मैं उसके कोल जावांगा। आई नो वट वट यू आर थिंकिंग। हूँ राइटर उसके कोल गई व्हाइट मैन नू तो उसनु कह रहे ने कि मैनू पता है कि तू कि मतलब तू की सोच रहे है मतलब तुसी की सोच रहे हो व्हाइट मैन नू कह रहे हो। आई सैड यू आर थिंकिंग दैट मे बी द ब्लैक रेस इज सुपीरियर टू द व्हाइट। मैंने मतलब राइटर ने उन्होंने कहा कि पक्का मतलब तू मतलब व्हाइट मैन ने कहा कि पक्का कि वो ये सोच रहा है व्हाइट मैन कि कि जेड़े मतलब मे बी मतलब शायद जेड़ी ब्लैक रेस है मतलब नस्ल रेस का मतलब है नस्ली मतलब नस्ली भेदभाव ब्लैक नस्ली भेदभाव है जेड़ा वो व्हाइट लिए सुपीरियर है यानी व्हाइट लिए बढ़िया कि मतलब अक्सर जेड़े व्हाइट है वो ब्लैक थे मतलब रूल करते हैं। बिकॉज यू जस्ट सो द लिटल डार्क यंगस्टर ऑन द लॉन ऑर्डरिंग द लिटल व्हाइट बॉय अराउंड। राइटर कह रहे हैं क्योंकि जेड़े मतलब व्हाइट मैन थी उन्होंने मतलब सिर्फ उसने उन्होंने देखा कि जो लिटल डार्क डार्क यंगस्टर है यानी लिटल डार्क बॉय है वो लॉन ते बैठे है ते लिटल व्हाइट बॉय नू ऑर्डर दे रहा है जेड़ा उसके अगे पीछे घूम रहा है मतलब ब्लैक बॉय। डोंट थिंक इट्स अ गेम दे प्ले। इस राइटर कह रहे हैं इसके बारे ना सोचो ये सिर्फ एक गेम है जो खेल रहे हैं। अल्टरनेट डेज वन इज बॉस द अदर द सर्वेंट मतलब अल्टरनेट डेज का मतलब एक दिन छड़ के एक बॉस बनता है एक सर्वेंट बनता है। इट्स अ ग्रैंड गेम एक बहुत वड्डी एक विशाल गेम है। आई यूज टू प्ले इट एंड मे बी सो डू यू। मैं मतलब राइटर राइटर कह रहे हैं मैं भी इसनों खेडिया करता सी ते शायद तुसी भी इसनों खेडिया कर दे होंगे। यस्टरडे आई सॉ द लिटल व्हाइट बॉय बॉसिंग द डार्क वन एंड आई वरीड ऑल डे ओवर द डार्क बॉयज रियलाइजेशन ऑफ हिज इनफीरियोरिटी सो यंग इन लाइफ। कल जो मैंने देखा लिटल व्हाइट बॉय है वो बॉस बनिया सी ते डार्क बॉय नू ऑर्डर दे रहा सीगा ते मैं फिर पूरा दिन इस गल नू लेके परेशान रहा सी क्योंकि क्योंकि जेड़े राइटर है वो खुद एक डार्क मतलब डार्क पीपल सी वो खुद एक जमाइकन सी तो फिर उन ओ मतलब डार्क बॉय नू लेके मतलब परेशान रहे पूरा दिन उन्होंने इस वाइट बॉय ते डार्क बॉय दी गेम नू लेके ते मतलब जेड़े मतलब वो राइटर है वो खुद मतलब तो उस गल नू लेके परेशान रही सी कि जेड़ा डार्क होए है उसने इतनी छोटी उम्र च यह रियलाइज कर लिया उसकी इनफीरियरिटी मतलब उसने अपने आप नू हुणी तो ही नीवा मान लिया व्हाइट मैनस तो उसने मतलब राइटर ने यह किया उन्होंने। वी आर सीली वी ग्रोन्स अप्स अरंट वी ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਮਤਲਬ ਸਿਲੀ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਵੱਡੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਪੈਦਾ ਹੋ ਕੇ ਵੱਡੇ ਹੋ ਰਹੇ ਹਾਂ।
The man was surprised at my outburst. आउटबर्स्ट का मतलब है जल्दी जल्दी कोई गल कह देना, मतलब राइटर ने जो जल्दी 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 गल कहती, तो जेड़ा मतलब वो वाइट मैन है वो सरप्राइज्ड हो गया। ही लुक्ड एट मी स्माइलिंग, तो राइटर कह रहे हैं कि वो मतलब वाइट मैन मेरी तरफ देखे तो मुस्कुराए। आई नो ऑल अबाउट द गेम, तो मतलब जो वाइट मैन वो कह रहे हैं कि मैंने इस सारी गेम बारे पता है। ही सेड द बॉयज आर ब्रदर, उन्होंने कहा कि जो बॉयज है कौन है, ब्रदर्स है, कि ये तो भरा है आपस दे विच। माई सन्स यानी एक इज द सन है वाइट मैन दे। ही पॉइंटेड टू अ हैंडसम ब्राउन वूमेन ऑन द वरांडा हु हैड जस्ट कम आउट टू कॉल इन द चिल्ड्रन, ते उसकी एक वाइफ है जेड़ी की है ब्राउन वूमेन दी, किसकी है वाइट मैन दी, वाइट है ब्राउन वूमेन जेड़ी की वरांडा विच खड़ी सी ते अपने बच्चे नु बुलाने लिए आई सी। दैट्स माय वाइफ ही सेड, ते जेड़ी की वाइट मैन दी वाइफ सी। आई स्माइल्ड माय स्पिरिट लाफ विद इन मी, राइटर कह रहा है मैं मुस्कुराया ते मेरी जेड़ी स्पिरिट मतलब आत्मा, मेरी आत्मा अंदरों अंदरों खुश हुई, अंदरों अंदरों हसी। This is Jamaica, I said in my heart. This is my country, my people. ते मतलब जेड़े मतलब writer उन्होंने किया कि ये Jamaica है। Jamaica मतलब country है। उन्होंने अपने दिल से किया। This is my country, ये मेरा देश है। My people, मेरे लोग। I looked at the white man. मैंने white man की तरफ देखा। He smiled at me. वो मेरी तरफ मुस्कुराए। मैं We'll miss the tram if we don't hurry, he said. ते मतलब white man ने किया कि मतलब असी tramp नू miss कर दांगे, tramp छूट जाएगी साड़ी जैसी जल्दी जल्दी नहीं के। Thank you, have a nice day.